गाइस वेलकम टू माय चैनल हबी फार्मेसी। आज मैं अपने फ्रेंड के लिए लेकर आया हूँ कोसम कफ सिरप। बहुत ज़बरदस्त और बहुत इफ़ेक्टिव, बहुत बेहतरीन और बहुत जल्द आराम देने वाला सिरप। पुरानी से पुरानी खांसी, बलगमी खांसी, ड्राई खांसी, खुश खांसी, दमा हो जाना या खांसी होना, बहुत ज़्यादा खुश खांसी होना, बलगमी आना या आपके सीने में जकड़ाव हो रहा हो या खिंचाव हो रहा हो, बहुत ज़्यादा पेन होने वाली खांसी, यानी कि गले बहुत ज़्यादा टोंसिस फील होना या आपके गले में बहुत ज़्यादा रेशे का फील होना, उसके लिए बहुत ज़बरदस्त और बहुत फ़ायदेमंद ये सिरप है। याद रखें, हमारा काम है मेडिसिन के बारे में साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताना। आप काम है डॉक्टर से कंसल्ट करना। डॉक्टर अगर आपको रेकमेंड करें तो मेडिसिन का इस्तेमाल करें। ख़ास तौर पर जब भी आपने इस सिरप का इस्तेमाल करना है तो प्लीज़ आपने पीने के बाद कोई ऐसा काम नहीं करना जिससे आपको जानी या माली नुकसान हो। इसमें आपको नींद आ सकती है, गुनूदगी हो सकती है। इसके अलावा आपने जब भी पीना है तो रात में 1 या 2 स्पून उम्र के हिसाब से तमाम। इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते चलें। साइड इफ़ेक्ट हैं, वोमिटिंग हो सकती है, सर चकरा सकता है या स्टमक डिस्टर्ब हो सकता है या इचिंग हो सकती है या मैदा डिस्टर्ब हो सकता है। 3 से 7 डेज़ अगर मेडिसिन से आराम ना आए तो प्लीज़ डॉक्टर से रुजू करें। मज़ीद कुछ पूछना हो या जानना हो तो हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वुमेंस, किडनी के पेशेंट्स या लीवर के पेशेंट जितने भी हैं वो डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक मेडिसिन का इस्तेमाल करें, या शुगर के पेशेंट डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर हाजिर होंगे। टेक केयर, बाय बाय, सी यू, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।